देखिए दोस्तों, हमारे पास आया है एक यूनिक किंग का होम थिएटर जो ऑन करते ही हमिंग देने लगता है। तो चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसे ओपन कर लिया है और देखिए यहाँ पे 20-30 का एक ऐसी फूट गया है, साउंड ऐसी फट गया है। तो चलिए हम इसे सोल्डर की मदद से निकाल लेते हैं। और देखिए दोस्तों, ये रहा पूरा नया आईसी और ये पुराना आईसी। तो चलिए इसे हम इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद हम आप लोगों को साउंड चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, हम इसे ऑन करते हैं। बागों के हर फूल को अपना समझे बागवान। तो देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी तरीके से बज रहा है।